ये देखें जी माशाल्लाह जी GL आई है, इसका साउंड ख़राब है और इसके टैपर बनाएंगे। चाबी चौकन स्टार्ट करके अभी इसको हम आपको स्टार्ट करके दिखाते हैं कि ये गाड़ी का जो साउंड है वो कैसा है। गाड़ी तो अच्छी है, VIP है, लेकिन इसके टैपर जो है ना ये आपको इसका साउंड दिखाते हैं। रेस से 2 तक RPM। ये आप इसका साउंड देख सकते हैं, बिल्कुल ख़राब है। अभी हम इसके साउंड का काम करेंगे। चलो बंद कर दो। अभी हम इसके साउंड का काम करेंगे, जो कि वो इसको साउंडलेस करेंगे। साउंडलेस करेंगे। खोलो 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 टॉपर कवर खोलो। अभी इसका टॉपर कवर खोलेंगे। इसको पंखा लगाया हुआ है, ये देखिए पंखा चलाओ। अभी ये गाड़ी जल्दी ठंडी हो जाएगी और फिर हम इसका काम शुरू करेंगे। ये माशाल्लाह अभी टॉपर कवर खोलने लगे हैं। कंपनी बड़ा पेज कर दे।
देखो ना ये वाल इसके अंदर चले गया, दरमियान वाली जगह पे है जो ये जगह, इसके अंदर वाल चले गया, ये आप देख सकते हैं। वो ये कोली ठीक है, ऐसे होनी चाहिए। ये वाली जो है इसके अंदर चले गया वाल। चलो बोलवा लें सारी। हाँ बैटरी कटो तो गेयर का तेल लीक आओ। टट्टू बड़े कैमरे भी नहीं देख सकते। बैंक से चार्ज आनी चाहिए, मतलब बैंक से गैप कुछ लगे रहे। बहुत सिगा थले आ जगह पे आहो खोलो काबला खोल ऐ सोदा बाहर काट। तो मैं आया आगे देखा इसको तो लगा खाना भी है।
ਪਿੱਤਲ ਚਾਹੀਦਾ 5-6 ਮਣ ਪਿੱਤਲ ਚਾਹੀਦਾ 5-6 ਮਣ ਪਿੱਤਲ ਸਾਰੇ ਕੰਮ ਜਾਲੀ ਕੀਤੇ ਕਿਉਂਕਿ ਵੀ ਪੁਰਾਣੇ ਮਾਡਲ ਦੀ ਪਾਈ ਹੈ सिरा साफ कर चाहता हूँ ਨਵਾਂ ਪਾ ਦਿਆਂਗੇ ਉਹਦਾ ਬਾਅਦ ਵਿੱਚ ਪੱਟੀ ਵੀ ਜ਼ਮੀਨ ਕਹਿੰਦੇ ਅਸੀਂ ਹਜ਼ਾਰ 15000 ਮੰਗ ਲਿਆ ਲੈਣਾ ਹੈ ਆਲ ਟੂ ਉਹ ਕਹਿੰਦਾ ਵੀ ਡੇਮੇਜ ਵੀ ਕਿੰਨੇ ਚੱਲਣਗੀਆਂ ਫੁੱਲ ਨਹੀਂ ਛੱਡ ਰਹਾ ਉੱਤੇ ਬਹਿ ਜਾ ਉੱਤੇ ਬਹਿ ਜਾ ਇੱਕ ਨੰਬਰ ਕੋਲ ਕਰਨਾ ਰਹੀ
तेज रख कली जो ये टाइट होने करके आले कोली भी दिखा हल्की जी आले Ada? Ada? Hah? टाटा apa analisnya? Maksudnya ada tuh dari ini tahu nggak? Ikhwan, tadi जी अस्सलाम वालेकुम बंद कर मोटर बढ़िया छोड़ दूँगा आगे जाओ क्या क्या आए क्या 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 दे जाते हैं टकड़ी जगह से कम दे सकती है
ਉਹ ਫਿਲਟਰ ਦੇਖਿਆ ਸਹੀ ਸੀਗਾ ਕਿਹੜਾ ਕਿੱਥੇ ਆ ਹਾਂ 25 ਦੀ ਟਾਇਰ 25 ਦੀ ਟਾਇਰ ਪਛਾਣ ਦਾ ਪਤਾ ਕਰਕੇ ਆ ਮੁੰਡਾ ਘਰ ਹੀ ਆ ਕਹਿ ਕੇ ਆ ਗਿਆ ਅੱਛਾ ਬਾ ਠੀਕ ਆਈ ਪਈ ਹੈ ਸਰ ਯੋ ਨਾ ਕਰਦਾ ਠੀਕ ਚਾਹਾਂ ਮੰਗਾਈਆਂ ਮੈਂ ਕਰ ਹਾਂ ਸੱਤ ਜਣੇ ਹੈਗੇ ਫਿਰ ਹੋਰ ਜਾਮ ਕਿੰਨੇ ਬੰਦੇ ਬਣਾਉਂਦੇ ਬਸ ਸੱਤ ਜਾਵਾਂਗੇ ਸੱਤ ਹੀ ਹਨ ਹਾਂ ਟਾਇਰ यार हल्का है ज़्यादा नहीं हाँ थोड़ा क्यों कहना डेढ़ ये कितना ढिला हो हल्का एन उधर पा तो ਇਹਨੂੰ ਕੱਢ ਹੁੰਦੇ ਉਰਲੀ ਪਰਲੇ ਪਾਸੇ ਪਾ पंद्रह की आती 20 की टायर ਬਸ ਠੀਕ टायर Vale. Ready? टायर एक ही रह गया ना इधर आही है ਜਾਂਦੀ ਹੈ कितना हो सकता है
ਧੋਣਾ करो फिर ले के मैं चुके ज़्यादा जोर भी नहीं मारेंगे एक्सल देना चलो लाओ यार खोलना भी होनी देर पे मोबाइल खोल देना खोल देता है यार आज उधर चाबी दिखा प्लेट खोल ला जाना ज्यादा भी हम दादा जा रहे हैं यार वे हम है ना अच्छा दादा थोड़ी दे अहमद थोड़ी दे में ਕਿਹੜੇ ਪੈਰਾਂ 'ਚ ਕਿੱਥੇ ਕਿਹੜੇ ਪੈਰਾਂ 'ਚ ਜੀ ਨਾ ਅੱਛਾ ਹਾਂ ਕਿਉਂ ਬੋਲਿਆ ठीक है सिलिकॉन सिलिकॉन आ गया चैम्बर कितने 24
उधर क्या अच्छा ना गया ਤੁਸੀਂ ਖਰਾਬ ਕੀਤਾ ਮੈਨੂੰ ਸਾਫ ਕਰਨ ਵਾਲੇ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਕੀ ਚਲਾਉਣ ਵਾਲੇ ਹੋ सजाद में इंग्लैंड जा चलो यार सोचता हूँ वीडियो की है ऑन नहीं क्लास दूसरा लिया चार 3
400 हाँ मैं उस्ताद तो नहीं फिर भी मैं पेशकश तो कर रहा हूँ नगद है लाया काम आएगा नाले जंगल या सैर करके आए अरे इधर ये गल छड़ दिया करो मैं दिखा जा ये बाशिया सारा बन नहीं 2 लीटर गैस ढाई Marcos. बैठे बताएं खाली इंडिया में एक ही कार और गुड्डा डालना चाहो बैटरी ना फैन सी हैगा आप राड नहीं नहीं आगा नहीं हैगा नहीं हैगा क्यों ज़्यादा नहीं सारे ये देखें जी माशाल्लाह हमारी जो गाड़ी है ना उसके टैपट बन गए हैं। तार की गाड़ी है मौलवी साहब की। और ये आप साउंड चेक करें गाड़ी का भी, हमने साउंड का ही काम किया है गाड़ी का। जी पैर पूरा ला यार साफ होगा जंग होना जंग आ रहे
पानी नहीं जी ये पेट्रोल आ पेट्रोल अब पैप कढ़िया ना अच्छा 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 ਉਹ ਤੁਹਾਡੀ ਗੱਡੀ ठंडा हो गया हूँ बस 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 पेट्रोल रख पेट्रोल रख दे ਨਵਾਂ ਪਾ ਦਿੱਤੀ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਆਪਣਾ ਹੁਣ ਯਾਨੀ 5-400 ਦਾ ਤੇਲ ਲੱਗ ਜਾਣਾ दोनों ना चंगी तरह प्रेशर में तो लिया जाली में नहीं बोलता कुछ भी नहीं होता चल लो कलंप लिया छोटा कलंप लेकिन एक लुपी का रंग बदलिया मोटर जानी पैप ला के फूक मारे थे नहीं वो ਇਹਦਾ ਕਲਰ ਸਾਡਾ ਕਿੱਦਾਂ ਬੈਨ ਚੱਲੇਗਾ ਹੁਣ ਮਾਰ ਫੋਕ ਬਿਲਕੁਲ ਸਹੀ ਹੈ ਚੱਲ तेरा ਓਏ ਇਹਦਾ ਸ਼ਾਟ ਵੀ ਬਣਾਇਆ ਸੀ ਇਹਨੂੰ ਹੁਣ ਯਾਰ ਚੱਲ ਕੱਸੋ
ले गड्डी च ले रोटी ले गड्डी च ले जाना बस चल मार चलो नहीं सुना दो कहाँ से आया बस ऐसा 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 चाह नहीं आ गई तंग हो या ना हो कितने भी नहीं जाना ये जी माशाल्लाह हमने टैपटों वाली गाड़ी जो है ना चेक कर ली। उस्ताद साहब जो है ना गाड़ी के ओनर वो टेस्ट करके आए हैं अभी और 140 130 चलाया है इसको। तो अभी पूछते हैं कि ये गाड़ी कैसे चलती है बॉस से। बॉस चेक किया गाड़ी? हाँ जी माशाल्लाह गाड़ी बेहतरीन है। गाड़ी का हमने टैबलेट करवाए थे और फ्यूल फिल्टर साफ करवाया इंशाल्लाह। चेंज किया फ्यूल फिल्टर? चेंज किया और उस्ताद ने बहुत अच्छा काम किया। ये टैपर बनाए इस गाड़ी के। अभी आपको स्टार्ट करके दिखाते हैं। उस्ताद जी स्टार्ट करके दिखाओ। अभी आपको ये गाड़ी स्टार्ट करके दिखाते हैं कि इसका कैसा साउंड है। और हमारा जो गाड़ी वाला भाई है वो भी खुश हो गया इसका साउंड सुन के। ये देखें, ये इसका ओरिजिनल साउंड है। गाड़ी स्टार्ट खड़ी है अभी। ये देखें, ये देखें आप, गाड़ी स्टार्ट करी है अभी। बिल्कुल वीआईपी साउंड है। ठीक है उस्ताद जी, इंशाल्लाह जो वेले होना फिर वीडियो देख रही है तुसी। ये जी हमारी वर्कशॉप है और ये पूरी टीम जो है ना ये लगी हुई है काम करने के लिए।